जेब्रा के बारे में ऐसी बातें जो आपको हैरान कर देगी। जेब्रा के शरीर में आपने सफेद धारियां तो देखी होगी, लेकिन क्या आपको पता है जेब्रा असल में काले रंग का होता है और उस पर सफेद धारियां बनी होती है। और यह सफेद धारियां इंसानों के फिंगरप्रिंट की तरह बहुत ही यूनिक होता है, यानी दुनिया में कोई भी दो जेब्रा एक जैसे नहीं दिखते। जेब्रा, घोड़े और गधे ये तीनों ही जानवर एक ही परिवार यानी इक्विडे से आते हैं। जेब्रा इंसानों से बिल्कुल सोशल नहीं होते, वो हमेशा झुंड में चलते हैं। और जेब्रा तैरने में माहिर होते हैं, जो छोटी मोटी नदी को आसानी से पार कर लेते हैं। और इनके बच्चे पैदा होने से ही चलने लगते हैं। और यह एक गुस्सैल जानवर है जिसे पालतू नहीं बनाया जा सकता और इसका जीवन काल 20 से 30 साल का होता है।